माँ मैंने सारा काम कर दिया, बस पहले एक वीडियो बना लूँ उसके बाद मैं खाना खाऊंगा। मेरे सब्सक्राइबर चैनल पर रोज आते हैं और अगर उन्हें वीडियो नहीं मिलती है तो उन्हें लगता है आकाश भाई को कुछ हो गया है। हेलो कोको भाई नमस्ते। साले इतने दिन से चैनल पे वीडियो नहीं डाला, मुझे तो लगा चैनल पे वीडियो डालना तूने बंद कर दिया, फिर से आ गया तू। नहीं भाई, वीडियो डालना मैं कभी बंद नहीं करूंगा, बस थोड़ा काम था इसलिए मैं नहीं डाल रहा था। और आप लोग मुझे लोली मोड क्यों दिखा रहे हो? अच्छा आप मेरे हेटर्स हो ना इसलिए। पिकाचू मेरी एक बात समझ में नहीं आ रही है, ये वीडियो भी नहीं डाल रहा है और फिर भी इसके सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, ये कैसे हो सकता है? भाई इस तरह से तो ये बहुत बड़ा यूट्यूबर बन जाएगा, साला फिर हर गरीब की मदद करेगा ये। अरे कोको भाई टेंशन क्यों ले रहे हो, हम लोग है ना इसे गिराने के लिए। जब इसके 13 लाख सब्सक्राइबर थे तब हमने इसकी वीडियो में बोला था कि इसके 14 लाख सब्सक्राइबर नहीं होने चाहिए और 14 लाख सब्सक्राइबर हो गए। अब इसके 15 लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं, कुछ करो। एक सेकंड कोको भाई बोलता हूँ इसकी वीडियो में। भाई मेरा फ्रेंड वी बैच की गिल्ड में ऐड है, आप में से अगर किसी को वी बैच की गिल्ड में आना है तो सबसे पहले इसका चैनल अनसब्सक्राइब करना है, उसके बाद कमेंट में हाँ लिखना है। भाई सब झूठ बोल रहे हैं कि बात